क्यों सारा भाई बढ़िया होया भी आयो जी मन्नू बैठे हिरन वाली का मन्नूंगा भाई। नानो मन्नू जी भाई शौक छोटा ईयरफोन सा लगाए हो ये क्लियर आवाज खेलन को। आसी भाई। मन्नू भाई जी मन्नू सॉन्ग जी थोड़ा और बोलना रे छोटा सा नहीं हो क्या खेलन बोल को। मैं सुना बस में उतर जाता आराम में खेलन खातर ग्राउंड में। ना जाऊं मैंने सही है। हाँ कलर मैंने छोरियां दान कर दिया गिफ्ट दे दिया मतलब। ठीक है भाई वो दे ले मन्नू खुल्लो दिल है भाई। नानो जी बताने ला रहे नीचे सोया कमरा मां भी जमीन पर योगा करा भी ताए दिखाया मैंने। मन्नू भाई कमरा दिखाया था ना नानो जी जावे ये मोटरसाइकिल ढकड़ो खड़े हुई एक बोरे जितड़ो गाड़ी खड़ी है। और बेटा सोई मन्नू भाई नीचे लोडी होने वाली है चार बोल अरे नीचे ओ मन्नू अभी ट्रॉफियां अरे दिल को सही हिरन वाली गांव को नाम कर दिया रोशन भाई सारा जान लागे हिरन वाली ने मन्नू कारण और एक कमर और दिखा रहा है इनमें भी है ये लियो भी ट्रॉफी मन्नू की मन्नू भाई ट्रॉफी ट्रॉफी पड़ी वे देखो अनगिनती ट्रॉफियां पड़ी है भाई कने तो दे ले भाई हाँ चीज घुमाई मन्नू भाई। अरे जी मैंने कदी 1 रुपये को मांगा सारा आप ही कितने कमाई करके ले आया सारा सामान ले लिया प्लाट गाड़ी घर हाँ दिखाई